बाग लगाने की तैयारी पूरी, बुंटा आ गया है और ये निशान लगाने लग रहा है अभी। बेरिया या मानी दे दे। Follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. मौसम हो रहा है खतरनाक, एकदम डार्क डार्क। बाग में पानी लाकर मैं नहा एकदम फ्रेश बढ़िया हो गई तैयार। और थोड़ी देर बाद में फिर वापस थान दिखाऊंगा बाद में फिर चलना है भाई, कभी भी काम लाग रहे हैं तो मैं दिखाऊँ थोड़ी देर। बाग हो गए एकदम बढ़िया तैयार, बुंटा गया लाग भाई, लाग रहे काम अभी। पहला मैं ड्रम गिरा पानी का, सारा पौधा में पानी डाल लिया है। गुल्लू इन्हें देख यार है, हेलो कर दे। आज की वीडियो इतनी, और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। और आज की वीडियो इतनी, मिलते हैं कल, बाय बाय, गुड नाइट।